अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे व्यूवर्स, आप खैरियत से ठीक ठाक हैं? बर्ड फ्यूजन में खुश आमदीद। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश आबाद रखे। आज हम आपको अपने कॉकटेल से मिलवाते हैं, कुछ पेयर कॉकटेल्स के। ये आपके सामने इनो का पेयर है। ये पेयर है मेल एंड फीमेल, और ये इनके दो पट्टे हैं। माशाल्लाह थोड़े बड़े हो गए हैं, सेल पर तकरीबन आ गए हैं, और हफ्ता 10 दिन बाद इनको हटा दिया जाएगा और इनका बॉक्स दोबारा लगा देंगे। इसी तरह इस तरफ जो है वो एक और पेयर है हमारा। ये इसके चिक्स हैं, 3 चिक्स हैं, 2 ये हैं और ये सेंटर में बैठा है। बाकी मेल and female. Another beautiful pair, Eno Cocktail. Very beautiful. सॉफ्ट फूड खा रहे हैं अभी। Beautiful. ओके व्यूवर्स, आपको हमारी छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी, जो हमने अपने 2 पेयर इनो कॉकटेल के आपको दिखाए थे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको दूसरे कॉकटेल से मिलाएंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। बहुत शुक्रिया। गुड बाय। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।